हेलो एवरीवन। तो बनाते हैं चिकन सूप। इसके लिए मैंने लिया है कुकर में डाला ऑयल, थोड़ा सा जिंजर गार्लिक पेस्ट और उसमें डाला चिकन को हल्का सा भून लेना है वाइट होने तक इसके। फिर इसमें हम डालेंगे वेजीज में डाला है मैंने हरी प्याज, धनिया, गाजर और इस तरह से कटी हुई हरी मिर्च। ये डाल के हल्का सा इसको भी हम भून लेंगे। भूनने के बाद इसमें जाएगा नमक स्वाद अनुसार और थोड़ा सा काली मिर्च, बस इसमें यही जाता है और कुछ नहीं। डालेंगे पानी डालने के बाद 1 सीटी आने तक हमें इसको कुक कर लेना है और हमारा मस्त सा चिकन सूप रेडी है। आप चाहे तो कॉर्नफ्लावर की स्लरी डाल सकते हैं, मैं ऐसे ही पसंद करती हूँ। चलो बाय।